तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पिनाक। इस वीडियो में बनाने वाला हूँ एक सोल्डिंग आयरन। इसे कैसे बनाते हैं इसकी पूरी डिटेल्स मैंने इस वीडियो में दी गई हैं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। An experiment.
तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना।